गाइस आप लोग आए गए फिर से अपनी फॉल्क। भाई ये लाइट बीच में आ रही है बहुत, दूसरी लाइट चालू करते हैं, समझ रहे हो? अब नहीं आ रही है लाइट बीच में, ये है। तो आप लोग फॉल्क चैनल पे हमारी आ ही गए, फ्रेंड ऑफ लॉर्ड कृष्णा चैनल पे। तो आज अरे यार ये तो बीच में आ रहा है, अबे हट तुझे अभी बीच में नहीं आना भाई, सरप्राइज है सरप्राइज। अरे अभी भी आ रहे हैं, कोई बात नहीं, चलो दिखाई देखो अनबॉक्सिंग की वीडियो। तो हरे कृष्णा बोलते हुए, मतलब आप बोलो, मैं वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ। तो ये है हमारा खतरनाक वाला क्रिकेट किट गाइस। ये क्रिकेट किट है, इतना बड़ा है कि कैमरे में ही नहीं आ रहा, पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है, पर कोई बात नहीं। और ये वाला जो बॉक्स है, ये इसके अंदर ये जो होता है वो स्टम्प के ऊपर रखते हो है, और अंदर एक फ्री टी शर्ट है जो मुझे इस क्रिकेट किट में फ्री मिला है। बहुत बढ़िया चीज़ यार। तो अब इसको मैं ऐसे ही निकलता हूँ, पहले सबसे पहले फ्री की चीज़ देखते हैं, क्योंकि फ्री की चीज़ में बहुत मज़ा होता है। देख रहे हो? तो ये है हमारी फ्री की चीज़। चलो निकालो, ये रहा हमारा फ्री का टी शर्ट। इसको एक बार पहन के दिखाता हूँ आपको, पहले निकालो फिर आपको दिखाता हूँ पहन के। ये देख लो आप लोग, ऐसा कुछ है ये, और पहन के दिखाता हूँ। रुको हाँ, 1 मिनट में पहन के दिखाता हूँ, मैं बहुत जल्दी पहन लेता हूँ सब। देख रहे हो, ये है मेरा टी शर्ट फ्री वाला। तो ये वैसे तो बहुत बड़ा है गाइस, अब मैं बता नहीं सकता, ये बहुत बड़ा टी शर्ट है। तो कोई बात नहीं, हम लोग इसे ही पहन के अनबॉक्सिंग करेगा। और अब जो ये वाला जो है वो उसको निकालते हैं। अब निकल जा पाई तू। वैसे मैं कोई चाकू बाकू लेके नहीं बैठा, क्योंकि मैं अभी छोटा हूँ, छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा बच्चा हूँ। भाई निकल जा। तो ये इस बॉक्स को हम लोग अब बाहर फेंक देते हैं, और ये जो होती है ऊपर की गिल्ली या कुछ भी आप लोग कहते हो वो ये है, ये रहा भाई। अब हमारी मेन चीज़ हम लोग निकालते हैं, वो है ये स्टम्प के डंडे। तो ये मैं निकालता हूँ, आइश। ये है वो इसका पहला वाला डंडा, यहाँ पे लिखा है लीमो, शायद से लीमो कंपनी का नाम है। यहाँ पे भी लिखा है, देखो गाइस, लीमो टॉयज ऐसा लिखा है, देखो यहाँ पे। वैसे कैमरे में उल्टा दिख रहा होगा ना, इसलिए। ये देखो यहाँ पे लीमो लिखा हुआ है साफ साफ अक्षरों में, वहाँ पे उल्टा दिख रहा होगा, पर यहाँ पे सीधा है। अरे यार ये क्या हो रहा है मेरा टी शर्ट को। और ये देखो, ये दूसरा वाला डंडा हमारा, और ये है हमारा ट्रस्टेड तीसरा वाला डंडा। तो ये मेरे पापा ने मुझे बर्थडे गिफ्ट दिया है गाइस, और मेरी बर्थडे आ रही है 22 सितंबर को। आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा तब मेरी चैनल को यार, क्योंकि बर्थडे तो यार अच्छे के लिए होती है, सही है कि बर्थडे का दिन तो खास ही होता है। तो अब ये हमारा तीसरा सम भी हमने निकाल ही लिया है। तो अब जो ये वाला जो है मेन पार्ट यार, वो हम निकालते थे। वो निकालना मुझे पता है बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि ऐसे तो मैंने पहले भी बहुत देखा यार, बहुत जोर लगाना पड़ता है भाई। ये क्या रहा है भाई, बहुत जोर लगाना पड़ रहा है। बस हम लोग निकाल देंगे। यस, निकाल दिया। देखा मेरा, मैं ना बहुत खतरनाक बंदा हूँ। अब ये गया। एक सेकंड गाइस, मैं इसको मार के आया अभी। ये बहुत खतरनाक बंदा है, इसको मार लिया उसको, अब क्या सकते हैं। तो ये है हमारा, जो इसमें से मैं देख भी सकता हूँ गाइस, ये देखो। तो ये है हमारा नीचे का वो जो पार्ट। तो कैसा
लगा आपको मेरा ये क्रिकेट किट, आप लोग मुझे कमेंट में बताइए। और हरे कृष्णा, तब तक के लिए मतलब अगले वीडियो के लिए बाय बाय। हरे कृष्णा, बाय बाय गाइस, हरे कृष्णा। अब हम लोग बंद करते हैं वीडियो।